अभी जो हमारे पास लास्ट ऑर्डर पड़ा हुआ था वो अभी हमने कंप्लीट नहीं किया है क्योंकि आज हमें जाना पड़ गया उदयपुर। हेलो, मेरा नाम है आदित्य और आप देख रहे हैं कस्टमाइज वॉच विद ए टू जेड। तो आज हमें आना पड़ा है उदयपुर क्योंकि हमारे पास आए हैं कुछ न्यू मॉडल्स फ़ोन में, वो भी सेकेंड हैंड फ़ोन में। तो चलिए मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले हम ये पार्सल लेके आए। पार्सल लाने के बाद में पूरे पार्सल को अच्छी तरह से ओपन किया और सारे फ़ोन को चेक किया, कोई टूटा हुआ तो नहीं है। सारे फ़ोन एकदम ओके थे। अब आप हमारे इस ऑर्डर नंबर पे कॉल करके या मैसेज करके अपना कोई भी फ़ोन बुक करवा सकते हैं। इसके अलावा भी हमारे पास बहुत से प्रोडक्ट हैं, वो आप हमारी मेन आईडी में जाकर के देख सकते हैं, जिसका नाम है ए टू जेड ऑनलाइन शॉपिंग। कल से हम हमारा वॉच का काम फिर से शुरू कर देंगे। आगे की अपडेट के लिए फॉलो ज़रूर करें।